Dear students, in this video we will read the 7th class English book Honeycomb, poem number 7, Dad and the Cat and the Tree. This is a beautiful poem written by Kit Wright in which the poet has beautifully described an incident. So let's get started. This morning a cat got stuck in a tree. Dad said, "Right, just leave it to me." नाउ पोइट सेज दैट दिस मॉर्निंग हमारे पेड़ में मतलब एक कैट फंस गई और डैड कहते हैं जस्ट लीव इट टू मी, मतलब ये आप सब मुझ पे छोड़ दो, मतलब मैं हैंडल करूँगा ऐसे. द ट्री वॉज बॉबली, द ट्री वॉज टॉल. बॉबली मीन्स लाइक अनस्टेबल था, वो हिल रहा था ट्री. एंड द ट्री वॉज टॉल ऑल्सो. सो मम सेड फॉर गुडनेस सेक डोंट फॉल. गुडनेस सेक मीन जैसे हम कहते हैं ना, लाइक भगवान के लिए आप गिर मत जाना. फॉल, scoffed dad. Scoff means mock, like मजाक उड़ाना. और वो कहते हैं कि गिर जाऊंगा मैं, a climber like me, मेरे जैसा क्लाइंबर क्या गिर सकता है. Child's play this is, ये just wait and see. वो कहते हैं कि child's play means बच्चों का खेल, कि मेरे लिए ये तो एक बच्चों का खेल है, just wait and watch. And then he got out the ladder from the garden shed. और फिर ladder होती है सीढ़ी एंड शेड होता है, लाइक वी हैव रेड अबाउट द शेड इन द सेम बुक इन द पोएम द शेड. मतलब वो ऐसा होता है लाइक शेड टाइप होता है जिसमें हम टूल्स, पेट एनिमल्स और कुछ भी लाइक स्टोर करके रख सकते हो. सो दैट काइंड ऑफ स्ट्रक्चर इज कॉल्ड अ शेड. और फिर डैड जो होते हैं वो शेड में से एक लैडर ले आते हैं एंड इट स्लिप्ड, ही लैंडेड इन द फ्लावर बेड. और वो लैडर जो होती है वो स्लिप कर जाती है और जो फादर होते हैं वो फ्लावर बेड मीन्स नीचे फ्लावर लगे होते हैं उसमें वो गिर जाते हैं. नेवर माइंड सेड डैड, ब्रशिंग द डर्ट ऑफ हिज हेयर एंड हिज फेस एंड हिज ट्राउजर्स एंड हिज शर्ट. और फिर डैड कहते हैं कि डोंट माइंड, और वो अपने हेयर से, फेस से, ट्राउज़र और शर्ट से डर्ट को लाइक हाथ से वो साफ करते हैं, ब्रश करते हैं. We will try plan B. Stand out of the way, mom said. Don't fall again. Okay. और अब डैड कहते हैं कि now we will try another plan. Plan B. A plan तो like successful नहीं रहा. Now they will try plan B. और वो कहते हैं just stand out of the way, कि मेरे रास्ते से हट जाओ. And mom said don't fall again. और वो कहते हैं कि अब तुम दोबारा मत गिर जाना. Okay. And then dad said fall again. लाइक कुछ पर्सन होते हैं ना, लाइक जो बोस्टफुल होते हैं, लाइक शेखियाँ मारते हैं ना. फिर एक बार गिरने के बाद भी डैड फिर कहते हैं फॉल अगेन. हाँ हाँ, फनी जोक, कि अच्छा जोक है. देन ही स्वंग हिमसेल्फ अप ऑन अ ब्रांच, इट ब्रोक. और फिर वो एक ब्रांच पे मतलब टहनी पे लटक जाते हैं. स्वंग होता है लाइक लटकना. और एंड देन द ब्रांच ब्रोक, और वो ब्रांच, वो टहनी टूट जाती है और फिर वो नीचे दोबारा गिर जाते हैं. Dad landed Wallop back on the deck. Mom said, "Stop it, you will break your neck." No, Dad landed Wallop. Wallop means like heavily, a heavy blow. जो नीचे गिरते हैं ना, मतलब like आवाज़ सी आती है, मतलब वो जोर से नीचे गिरते हैं. बैक ऑन द डेक, डेक होता है फ्लैट सरफेस, मतलब नीचे जो फ्लैट सरफेस था उस पर वो गिर गए. एंड देन मॉम सेड स्टॉप इट, कि अब बस करो, यू विल ब्रेक योर नेक, कि तुम अपनी नेक तोड़वा लोगे. Rubbish, said Dad. Now we will try plan C, easy as winking to a climber like me. वो कहते हैं कि what nonsense you're talking. Now we will try another plan, plan C. अब उनके 2 प्लान फेल हो चुके हैं. Now they will try the third one. Easy as winking means जो कि आंख झपकने जैसा easy है. To a climber like me, मेरे जैसे climber के लिए. Then he climbed up high on the garden wall. Guess what? He didn't fall. अब वो मतलब गार्डन की जो वॉल थी, जैसे कि आप पिक्चर में देख सकते हैं, उस पर क्लाइंब करते हैं. एंड नाउ ही डिडंट फॉल, कि अब वो नहीं गिरे. ही गेव अ ग्रेट लीप एंड ही लैंडेड फ्लैट इन द क्रुक ऑफ द ट्री ट्रंक राइट ऑन द कैट. गेव अ ग्रेट लीप मीन्स टू जंप, लाइक फोर्सफुली उन्होंने अब ट्री पे जंप किया. एंड ही लैंडेड फ्लैट इन द क्रुक. क्रुक मीन्स ट्री का जो बेंड, जहाँ पर लाइक फादर बैठे हुए हैं वहाँ पे बेंड है ना, दैट इज कॉल्ड द क्रुक. इन द क्रुक ऑफ द ट्री ट्रंक राइट ऑन द कैट, मतलब वहाँ पर ही एग्जैक्टली उस प्लेस पे जहाँ पर कैट बैठी हुई थी वहाँ पर उन्होंने जंप किया. द कैट gave a yell and sprang to the ground, pleased as punch to be safe and sound. Now the cat gave a yell. Yell होता है चिल्लाना, वो चिल्लाई
एंड sprang मीन्स जंप, उसने ग्राउंड पे जंप लगाया, मतलब वो नीचे आ गई. Pleased as Punch to be safe and sound. Like the cat was extremely happy and she landed on the ground very safely. Safe and sound means without hurting herself. मतलब लाइक बिना अपने खुद को कोई चोट पहुंचाए वो नीचे आ गई. So it's smiling and smirking, smug as can be, but poor old dad's still stuck up the tree. Now it's smiling means the cat was smiling and smirking smug as can be. Like जो उसकी स्माइल थी ना, दैट वाज सेल्फ सेटिस्फाइड काइंड ऑफ स्माइल, लाइक वो सेटिस्फाइड थी वो. एंड द पुअर ओल्ड डैड स्टिल स्टक अप द ट्री. लाइक जो डैड थे, पुअर डैड, उनको इसलिए कहा गया है कि वो इतने उन्होंने मतलब लाइक प्लान्स अपनाए उस कैट को नीचे लाने के लिए, और लास्ट में कैट खुद नीचे आ गई और वो ऊपर स्टक मीन्स वो ऊपर ट्री पे फंस के रह गए. So this was the very interesting and a very simple poem written by Kit Wright, and I hope you get it. Thank you for watching this video.